मिस माकिमा, मुझे उनके संतरे दबाने हैं। तेरे सिवाय सभी यहाँ सीरियस हैं। तो उसका मतलब यही था, मुझे वो मिल गया जिसके लिए मुझे सीरियस होना होगा। मेरा गोल जो है संतरे। एक डीमन को डेविल हंटर बनने की इजाजत किसने दे दी? कोई दिक्कत नहीं है, तब आके काम करेंगे।